नंबर 1, अगर सर्दी खांसी बार बार होती है तो शहद का सेवन करें। नंबर 2, अगर वजन बढ़ाना चाहते हैं तो आम का सेवन करें। नंबर 3, अगर मुहासे या पिंपल्स होते हैं तो नींबू पानी रोज पिएं। नंबर 4, अगर गैस या पेट फूलने की समस्या है तो सौंफ चबाएं। नंबर 5, अगर शरीर में पानी की कमी है तो तरबूज खाएं। नंबर 6, अगर कमजोरी महसूस होती है तो हरी सब्जियां खाएं। नंबर 7, अगर बाल झड़ते हैं तो रोज अखरोट खाएं। नंबर 8, अगर हड्डियां कमजोर हैं तो दही का सेवन करें। नंबर 9, अगर जल्दी थक जाते हैं तो केला खाएं। नंबर 10, अगर दिल को स्वस्थ रखना है तो मक्का खाएं। अगर आप भी इस नाम से प्यार करते हैं तो कमेंट में आई लव मोहम्मद जरूर लिखें।